नबी पाक ने फरमाया जिसने 3 मरतबा आऊज़ बिल्ला पढ़ी और एक बार सूरह हशर की आखिरी 3 आयतें पढ़ी, एक दफ़ा सुबह पढ़े एक दफ़ा शाम पढ़े, नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अगर सुबह पढ़ेगा तो 70,000 फरिश्ते शाम तक, और अगर शाम को पढ़ेगा तो 70,000 फरिश्ते सुबह तक पढ़ने वाले बंदे की मगफिरत की दुआ मांगते रहेंगे।